सब्सक्राइब कीजिए सायन टेक्निकल चैनल को और बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। हाय गाइस, मेरा नाम है शायन। आप देख रहे शायन टेक्निकल। मैं आज जेनफोन मैक्स प्रो M1 का एक अनबॉक्सिंग करने जा रहा हूँ। अनबॉक्सिंग करके देखते हैं। मैंने कुछ टाइम पहले ही मुझको फ्लिपकार्ट से अभी डिलीवर करके दिया है। बिल्कुल नया है। चलिए खोल के देखते हैं। सब लोग देख सकते हैं। ये 32 एंड 3 GB वर्जन है। इसकी प्राइस है 11,000 रुपीज और कलर है ब्लैक कलर। चलिए इसको खोल के देखते हैं। ये रहा बिल और ये रहा फोन। ये रहा फोन का बॉक्स, बिल्कुल नया। इस पर लिखा हुआ है ज़ेनफोन मैक्स प्रो M1। यहाँ पर कुछ डिटेल्स लिखा हुआ आ रहा है। इसकी जो खास बात है, इसमें 5000 mAh का बैटरी मिलता है और ये 18:9 डिस्प्ले के साथ आता है। और ये इसकी जो प्रोसेसर है ये स्नैपड्रैगन 636। ये रहा बिल्कुल नया ब्लैक वर्जन फोन। आप लोग देख सकते हैं। चलिए इसको खोल कर देखते हैं। चलिए सील को ब्रेक करते हैं। ओके, चलिए उसके साथ क्या क्या मिलते हैं उसको भी दिखा देते हैं। फोन को साइड में रखते हैं, बाद में इसके बारे में बात करूंगा। इसके अनबॉक्स के अंदर क्या क्या सामान मिलते हैं वो चेक कर लेते हैं। ये रहा एक स्माइली सिम इजेक्टर टूल, आप लोग देख सकते हैं। और इसके साथ कुछ पेपर वर्क्स मिलता है। ये रहा पेपर वर्क्स। और ये रहा सिलिकॉन का एक प्लास्टिक कवर। देखते हैं और क्या क्या मिलते हैं इस बॉक्स के अंदर। देखिए, ये रहा कौन सा मिलता है। ये रहा USB टू माइक्रो USB डाटा केबल। और ये रहा चार्जर। इस चार्जर की रेटिंग देख लेते हैं। ये 5 वोल्ट 2 एम्पियर है। एक नॉर्मल सा चार्जर है। और एक और चीज मिलता है, ये है साउंड बूस्ट और स्टैंड भी बोल सकते हैं आप लोग। ये लोग देख सकते हैं, ऐसी तरह रख सकते हैं आप लोग। इसमें फोन रखने से क्या होगा कि साउंड जो है ज्यादा आएगा। तो एक बहुत अच्छी एक स्टैंड है। चलिए अब फोन को देखते हैं। ये रहा फोन, मेन फोन। चलिए इसको खोलते हैं। ये रहा फोन, बिल्कुल नया Asus Zenfone Max Pro M1। ये ब्लैक कलर नहीं, सब मेरे को ये ब्लू कलर में है। मेरे को मिस्टेक हो गया बोलने में। ये ब्लू कलर में है, आप लोग देख सकते हैं।
बहुत ही अच्छी लग रही है। इसकी जो बैक कैमरा है ये 13+5 मेगापिक्सल है और जो फ्रंट कैमरा है ये है 8 मेगापिक्सल का। ठीक है, चलिए इसके सिम ट्रे को एक बार चेक कर लेते हैं कैसे सिम ट्रे मिलते हैं। चलिए देख लेते हैं। ये रहा सिम इजेक्टर टूल। ये देखिए, ये है मेन बटन और ये है वॉल्यूम अप डाउन का बटन। ये रहा चार्जर, ये रहा हेडफोन जैक, ऑडियो जैक और ऊपर एक छोटा सा माइक। और यहाँ पर सिम ट्रे को भी चेक करके देख लेते हैं इसमें दोनों सिम और एक SD कार्ड लगाने का ऑप्शन है या नहीं है। चलिए देखते हैं। हाँ बिल्कुल, यहाँ पर दोनों सिम और एक SD कार्ड आप लोग लगा सकते हैं। ठीक है, तो ये एक बहुत अच्छी बात है। चलिए मैं जियो सिम ले आए तो इसको लगा के देखते हैं। इसके बिना तो फोन ऑन ही नहीं होगा। चलिए सिम को लगा के देखते हैं। सिम लगा के देखते हैं। ओके, देन में बूट करते हैं। शायद इस पर ओपन हो गया। पावर आसूस का ब्रांड भी आ गया है। ऑन हो गया है फोन। ये रहा। तो ये था Asus का Zenfone Max Pro M1 का एक छोटा सा अनबॉक्सिंग। तो ये वीडियो आपको अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक करना, मेरे चैनल साउंड टेक्निकल को जरूर सब्सक्राइब करना और सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन पर भी जरूर क्लिक करना। क्लिक करने से क्या होगा कि मैं जब भी कोई नए वीडियो अपलोड करूँगा पहले आपके पास नोटिफिकेशन आ जाएंगे। तो सब्सक्राइब माई चैनल। थैंक यू।